इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ टाइपिंग करते समय कीबोर्ड के साउंड को कैसे इनेबल करते हैं। इसके लिए सबसे पहले सेटिंग्स पर क्लिक करते हैं और फिर इसे नीचे स्लाइड करते हैं। एडिशनल सेटिंग्स पर क्लिक करते हैं। लैंग्वेजेस एंड इनपुट पर क्लिक करते हैं। जी बोर्ड पर क्लिक करते हैं और अब प्रेफरेंसेस पर क्लिक करते हैं। इसे नीचे स्लाइड करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ लिखा है साउंड ऑन की प्रेस। ये बाय डिफ़ॉल्ट डिसेबल किया हुआ है। इसे इनेबल करते हैं। अब ये इनेबल हो चुका है। इसे बैक करते हैं। इस वीडियो के अंत में मैं आपसे यह कहना चाहता हूं कि अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय।